ये लड़के इस आदमी के पीठ पर सब्जी लगा देते हैं और वहां से सब्जी और रोटी लेकर भाग जाते हैं। फिर एक आदमी आ जाता है और इस आदमी से कहता है, तूने तो सारे सब्जी फैला दी है, कुछ तो काम सही से कर लिया कर। और ये लोग घर के पीछे बैठकर खाना खाने लगते हैं। फिर ये लड़का छत के पीछे आता है तो इन लोगों को खाना खाते हुए देख लेता है। और बाद में इन लड़कों के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे देखने से पहले जाओ बेटे, अगर कोई अभी लड़की शॉर्ट में डांस कर रही होती तो तुम खुशी खुशी लाइक और सब्सक्राइब कर देते। आज मेरे लिए नहीं करोगे क्या? और कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम भी लिख देना। तुम्हारे आगे का समय अच्छा आएगा। और फिर ये लोग इन लड़कों को पकड़ लेते हैं और मारने लगते हैं।